ओ भाइयों, ये सेंटी बातें बनने। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। 150 रुपया देगा। कोई तरीका है भीख मांगने का? अरे झूठ बोल रहा है, ये झूठ बोल रहा है। हाँ, ये बड़ी अच्छी बात कही आप। What the fuck? उफ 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 उफ। 2 hours later. तुमसे ना हो पाएगा। चल बस, रुलाएगा क्या? तो क्या नाचो मैं? ठीक है, तो सुधर जाओ, सुन लो मेरी बात, ठीक है? थोड़े मैनर सीख लो, एथिकेट सीख लो, तमीज सीख लो और अपना काम धंधा ढूंढो कोई, ठीक है? ये क्या है? थैंक्स, लव यू फॉरएवर। मरना तेरे को डर नहीं लगता? अरे टेंशन नहीं लेने का, अपुन है ना। भोसड़ी के, अब तो सच बोल दे भोसड़ी के। स्वागत तो करो हमारा। ये मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा। सुन इतना बेटे बात सुन। बंद करो, हाथ जोड़ के मैं मोदी साहब से गुजारिश करता हूँ। ये देख रहा जूता, ये जूता आज मेरे सामने बनाऊंगी कि 7 पुश्ते जो है इसकी गंजी पैदा हो। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? बाप का, दादा का, भाई का, सबका बदला लेकर तेरा फैजल। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। प्लीज ये अच्छा नहीं, ये अच्छा नहीं। 50 बार बोल रहे हैं, पढ़ने निकले वाले छात्रों को राजनीति से दूर रहना चाहिए। हैं? अबे पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, IAS बनो और देश को संभालो। पैसा ही पैसा होगा। ये देना, ये देना, मैं तेरे वास्ते नाची रे, देना। मैं भी नाचा, मेरे को दो। क्या हेड़ा है रे? तुझे अक्ल है? तू क्या बोल रही है? ओए, वापस रखो से। ओ भाई, मारो मुझे, मारो मुझे, मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है। एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। 1 hour later.